कैसा तुम्हारा एलर्जी का? ठीक है, अभी सर्दी अभी तो नहीं है अब। खांसी छींके वगैरह? अभी वैसी तो नहीं है, वो थोड़ी आँख ठंड है तो उसकी वजह से आ रही थी। हाँ, अभी कितना % बेटर लग रहा है? पूरा अभी बिल्कुल खराब नहीं है, सब बढ़िया है। पूरा हाँ 100%? हाँ, सब बढ़िया लग रहा है, अभी तो कुछ मतलब नहीं है प्रॉब्लम। ठीक है। कोई सर्दी अर्दी की थी पहले एग्जैक्टली क्या होता था? वेदर चेंज होता था तो? वेदर चेंज हुआ तो थोड़ी सी हो जाती रही बस, और मतलब ठीक नहीं हुई थी उस टाइम पे थोड़ी सी। हाँ हाँ, और बस बार बार होती थी ना बार तुमको? बार हो जा रही थी, मतलब ठीक हाँ हुई फिर एक आध हफ्ते का गैप फिर हो रही थी। हाँ, ठीक है। अभी ये पूरा ख़त्म हो गया है ना? हाँ कुछ भी ऐसा नहीं है? हाँ, अभी तो नहीं है। ठीक है।